तीनों बंदर अब किसान के साथ रहते हैं। दिन भर पेड़ के पास खेलते हैं और फलों को तोड़कर टोकरी में रखते हैं। उनकी माँ बंदरियां अब इस दुनिया में नहीं रहीं। एक दिन खेत जाते समय किसान जमीन पर गिर पड़ता है और उसे तेज बुखार हो जाता है। तभी तीनों बंदर दौड़कर आते हैं। एक पानी लाता है, दूसरा अमरूद और तीसरा अपनी पत्तों से हवा करता है। जब किसान की आंख खुलती है और वह यह देखता है तो उसकी आंखों से आंसू बह निकलते हैं। और तुमने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया